आज हमारे मशीन को क्विक खींच बैठाएंगे हम। कपलर 215 नया मशीन। और हमारा PRN JCB का वेल्डर एक और एक। और यहाँ हमारे इंजीनियर पूरा फुल। अपना 215 क्वारी मास्टर में आज बैठाएंगे हम क्विक कपलर। मशीन आके 3 महीना हो चुका है और आज कपलर बैठा रहे हैं हम इसको। आठ सौ अच्छा है।